आएगी चाची जी, लगता है आ गए। आए थे चाची। बाप रे, तो पूरा खांसी उसी हो गया। बैठिए पूरा खांसी हो गए की? बाप रे, तो पूरा दिक्कत दवाइया हाथ हम ले चलो हखिन। डॉक्टर दल के हाँ, कौन चीज के? अरे के जाने की दल को हम गेलियो बुखार और सर्दी कहलिए तई तो एंटीबायोटिक देलक हैं। ककर बेटी? एंटीबायोटिक बेटी न, दवा के नाम है एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक? हाँ बाटिक। बेस दवाई के? हाँ बढ़िया दवा देल है। नया नया डॉक्टर आयल है दुलिन, का जानी कौन दवा दल के? रिएक्शन विरेक्शन नहीं होते? नहीं रिएक्शन नहीं होते। अच्छा आज सही की करो, सिरप नहीं दल के? सिरप हाँ दला है, सिरप अब के सुते? सिरप सुते वाला नहीं चाची, पिए वाला ढार के बोतला हिला के नहीं पियो है। हाँ हाँ वो वाला। हाँ दला है। आजकल के की दवाइया खा के और तो ने एगो एक्सरसाइज करियो। एक्सरसाइज चाची। हाँ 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 वो है एक्सरसाइज ना। हाँ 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 कल के दवाइया 3 बेर खइयो और पुतहिया कहियो कि कहते कि पुतो छ की ना चाची करिए। हाँ बेस के पुतो है कि कल के तब खाए पिए दो गरम गरम करिए। हाँ कल के कि गरम पानी से दवाई खा ली है। अच्छा और एक्सरसाइज करिए। पुतो तो बढ़िया है ये ना अपने के तो। 5 बेर एक्सरसाइज कर के। एक्सरे न अकेले न एक्सरसाइज करे कल के पुतो संग न। हाँ एक्सरे मतलब कि एक्सरसाइज कहल के। हाँ कहल के। किरण कहल के, किरण करे ले। कल के दवाइया खा ली है, नाश्ता कर ली है और वो गर्म पानी पी ली है। हाँ और ऐसे करके बैठिए। हाँ गला पर हाथ दे के हाँ ऐसे करके बैठिए और मुड़िया टेढ़ करिए। हाँ और करिए ये तो घरा पूरा आना सो जीते। ये एक्सरसाइज थोड़े लगो चाची जी, लगो सुतल रही हूँ। हाँ तो ये तो घरा पूरा आना सोते देखिए न। अभी पुतो 2-3 दिन में भाग नहीं जे नहीं रहा। तो बेस्ट डॉक्टर नहीं देखिए। डॉक्टर हले बढ़िया दवाई ठीक दल के कि ई कौन एक्सरसाइज सुत के करे वाला। मम्मा ऐसे करियो 5 बेर 2 दिन भर। हमरा लगो दोसरो के बतायल होते न, ओकरो पुतो भाग गेलो त तई से अपने पूछल के कि पुतो है कि नहीं। जब है कौन डॉक्टर ले नहीं करबई रे ना, आनस लगते तू के दिन करके खिएते। देखो बात कहियो। हाँ तो रास्ता में 1-2 बेर कर लिए ये तो हमरा बेसे लागले। आराम लगला। हाँ तब तो इतना देर लग नहीं खांसलिए अभी ले। लेकिन घरवा में करबे पुतो नहीं भागते इतना दिन भर आनस लगते घर में। तो डॉक्टर वा काल के खाने की करबे बोले ना अपनो के सूते बहाना एरम कौन एक्सरसाइज हो है। कल के जगह हर बेटी पुतो रहे ना। हाँ मैं यह एक्सरसाइज करे ऐसने ना। हां जाल दत की त लेकिन करबे बाहर में निकल के घरवा मानस नहीं करबे। तू तहिया खिसियते कि दुले कैसे कर रहे इरम करबे दिन भर ओकरो बाल बच्चा सुते ते आवाज होते त दिक्कत नहीं होते ओकरा। होबे न करते हैं तो हूं कहियो पुतो वो पुतो दुख बुझबो तबे न बुझते तोर। हां ना ठीके कहलो है। हां पुतो कितना बढ़िया है, अपने कितना सेवा करो ई करो दिन भर करबे तो ओकरो न दिक्कत बुझेते। त इटा बेस एक्सरसाइज ना इटा बढ़िया एक्सरसाइज ना, खाली एंटीबायोटिक खइबे। अच्छा चेवा एक पीबे कि चेवा दे दिए? दैन दुल्हन पूछे कि है हे त बिना चीनी एक ने पिए बते चाची। हां बिना चीनी दे। अच्छा युक्ति दे दियो ये हटे चली हम तो गलिए। हां तब दोस्त दबे पुतैया के नहीं करबे खरा में त ऊ ना दुल्हन तब तोरे घरासी करबो। अरे बाप ई तो हम की कर मार लिए। नहीं अपने घर में करिए चाची, अपने घर में ठीक होते। तो कहलन तो दुल्हन के नहीं भागते हम फोना करके ना समझाए तबे। लेकिन हे 2 बेर कर लियो। बाप रे चाची अभी नुनमा सुतल है, उठ जीते तो संध्या करबो। हाँ चाहिए सांझ के संध्या करबो बड़ा पियासी कर लो। अच्छा ठीक तक तलवा बंद करके चल जी। हाँ ठीक है ये सांझ तो चाह दे दे फिर हम चल जाओ। जी दे दे ये।